फ्रेंड्स राज्य सरकार पक्षर गोसुगम पोर्टाल माध्यम राज्य में समस्त चाषी किभली एथिरे मत्स्य चाष एवं पशुपालन एवं कुकुड़ा पालन एवं गोपालन करी राज्य सरकार तरफ आर्थिक सहायता राशि पाइबा सहित किभली निजको आत्मनिर्भरशील करिपारिबो सेथिपई एही चैनल माध्यम मु फुल डिटेल्स कहीदेवी। तो सेथिपई चैनल रे नुआ थिले चैनल टी को सब्सक्राइब कर दियंतु। तो फ्रेंड्स आपण माने जानिथिबे कि पूर्वर गोसुगम पोर्टाल राज्य सरकार तरफ लॉन्च करा जायछि। तो फ्रेंड्स एथिरे जड़े चाषी निजर आत्मनिर्भरशील होगा सहित एवं तार आर्थिक रोजगार क्षमता बढ़ाइबा सहित देशर उन्नति करिपारिबो। तो फ्रेंड्स सेथिपई प्रथमे गूगल एक जेकोसी ब्राउजर को ओपन करी गोसुगम पोर्टाल को आसी जातु। गोसुगम पोर्टाल माध्यम तो ये आपड़ देखापी पाउथिबे गोटे रही कृषि जोड़ा कि कृषि उत्पादनशीलता को प्रोत्साहन देवा, खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने और कृषक मान जीविका निर्भर में उन्नति आनिबा। एथिपाई मध्य राज्य सरकार तरफ किसी आर्थिक सहायता राशि दि जाउछि। तापर रही पशुपालन जमती कि पशु चिकित्सा सेवा एवं पशुपालन करी यही क्षेत्र में व्यापक समर्थन को प्रोत्साहित करवा। तापर आपिकल राज्य में कृषि उद्यान, कृषि पशु संबलित, कृषि रप्तानी, खाद्य प्रक्रियाकरण और मत्स्य क्षेत्र में वाणिज्य कृषि उद्योग को प्रोत्साहन करवा। तापर रही मत्स्य चाष, तापर रही उद्यान कृषि एवं मृत्तिका संरक्षण। यही सब सुविधा जड़े चाषी भाई पाइपर यही गोसुगम पोर्टाल माध्यम। तो प्रथमे रोचे कृषि कौन कौन ए सब स्कीम रही से विषय रे आपन को जनईदेवी और प्रत्येक चाषी भाई ए कौन कौन सब सुविधा पाइपर से आपन को जनईदेवी। देखो गोटे रोचे जल निधि जोटा कि जदि आप चाष कार्य किसी बोरवेल लगाइपा चाहती ताहले एठी आपणकर तार आवेदन रही आपड़ आवेदन करेंगे। से प्रथमे आपन को लॉगिन करने पड़ो। तो पूर्व वीडियो में आपको जनईदेवी। तापर रही परचेज फॉर स्मॉल इम्प्लीमेंट फॉर मैनुअल बुलक ट्रन इम्प्लीमेंट। ये जो चाष कार्य जहाँ भी व्यवहृत होती राज्य सरकार तरफ सब्सिडी सुविधा रही है। तापर आपणकर जदि बिहनर किसी आवश्यकता रहे तो डिबिट माध्यम पाइपर बिहन बुकिंग कर डिबिट माध्यम सब्सिडी पाइपर। तापर एठी रही आपन को जोटा ट्यूबवेल बा बोरवेल आप जमी बसैकी आपण चाष कार्य व्यवहार करेंगे। एथिपाई राज्य सरकार तरफ सब्सिडीर सुविधा रही। ता सहित सोलार जदि कौन सी जगार असुविधा रोचे ताल आप सब्सिडी साहाय्य राज्य सरकार तरफ सब्सिडी साहाय्य सोलार पैनल इंस्टॉलेशन करें सौर जल निधि आप चाष कार्य व्यवहृत करें। तापर रही आपणकर ट्रैक्टर। तो आपन को मेसिनारी जिनस जेकोसी चाष कार्य व्यवहार करमती कि गोटे ट्रैक्टर हूँ मुख्य भूमिका से आवेदन करी राज्य सरकार तरफ सब्सिडीर सुविधा रही। आपन सुविधा पाइबा सहित आपण ट्रैक्टर टी को नहीं पारे। ये कृषि रे ये सब सुविधा आपन पाइपर यही गोसुगम पोर्टाल माध्यम। तो तापर आमको जावाई पड़ो जोटा रोचे पशुपालन कौन कौन सब सुविधा रोचे से देखी नवा। देखो प्राणी स्वास्थ्यगत प्रमाणपत्र। तो ये ऑनलाइन व्यवस्था रही स्वास्थ्यगत प्रमाणपत्र आपन को निर्देशावली रही आप रीड करके डिटेल्स पाइपर। जो मैंने तापर रही गृहपालित पशुर बीमाकरण जदि आप गृहपालित पशु रखिंट किसी बीमाकरण करने तार ए सुविधा रही राज्य सरकार तरफ मृत्यु क्षेत्र में हो जेको स्वास्थ्य क्षेत्र में हो से बीमा आपन कले आपन को साहाय्य पाइपर। तापर देखो जदि आप ब्रॉयलर कुकुड़ा पालन देखो यही योजनार लक्ष्य होची यूनिट पिछा 500 कुकुड़ा क्षमतायुक्त एक ब्रॉयलर फार्म स्थापन करने निमंते एक यूनिट रे खर्च हो 1.80 लाख टंका जो थे कि 40% रिहाती प्रदान करा जाउची। तो एथिरे निर्देशावली रही जदि आप गोटे कुकुड़ा फार्म करने को चाहूँगी ता सहित आपन को 40% रिहाती आपन को दवापाई पड़ो। जदि आप लाख टका खर्च होती 60,000 आपन पेमेंट करने पड़ो। 40,000 राज्य सरकार तरफ आप सब्सिडी नहीं कुकुड़ा चाष करें।
तापर रही पॉल्यूटरी फार्मिंग जो थे कि आपण 200 कुकुड़ा पालन राज्य सरकार तरफ सहायता राशि अच्छी आप निजे निर्देशावली संपूर्ण विवरणी ये रही आप निजे निज भाषा रीड करेंगे। तापर रही पशुपालन व चेकिंग रेयर यूनिट गोटे छोट बिजनेस करने जो यूनिट चेक करने गोटे प्लांट आप इंस्टॉलेशन करेंगे। देखो तापर रही गोटे रही पशुपालन जो गोपालन रखुच्छी से आप गोटे बन पारे जो छोट घास गालीचा सहित बन पारे। तापर रही गोपालन जोटा कि गोपालन आपन को राज्य सरकार तरफ बहुत सारा सुविधा रही एक निर्देशावली रोचे आवेदन करें। ता सहित जोड़ा रही बुफालो फार्मिंग गोटे 2टी फार्मिंग आपण किसी सुविधा नहीं पारे। तापर प्राणी सम्बन्धी बीमा जोटा कि बीमा थिले आपण बहुत सारा सुविधा पाइपर से करें। तापर लेयर पॉल्यूटरी फार्मिंग गोटे कुकुड़ा चाष लोन नहीं पारे अप्लाई करेंगे और राज्य सरकार तरफ 40% सुविधा आपण को रही। तापर रही देखु जदि गोटे कुकुड़ा खाद्य शिल्प करने चाहते कुकुड़ा खाद्य करने गोटे फैक्ट्री करने चाहते सेटा करें। देखो कुकुड़ा खाद्य शिल्प स्थापन निमंते उद्योगी मानक सहायता प्रदान करवा यूनिट प्रति खर्च हो 2.80 लाख टंका ए 50% रिहाती आपन को राज्य सरकार तरफ दिज्व। तापर रही बतक फार्म जदि बतक आपड़ चाष करने चाहते से राज्य सरकार तरफ सहायता राशि सुविधा रही जमीक योजनार लक्ष्य हो बतक फार्म स्थापन निमंत क्षुद्र उद्योगी मानक सहायता प्रदान करने और क्षमता हूँ 1000 बतक यूनिट प्रति खर्च हो 3.75 लाख टंका ए 40% बा 40% रिहातिर सुविधा रही निर्देशावली रही संपूर्ण विवरणी रीड करेंगे अप्लाई करेंगे। तापर रही देखो घुषुरी फार्म जदि आप छोट घुषुरी फार्म करी रोजगार स्वल्प रोजगार चलने चाहते से राज्य सरकार सुविधा रही घुषुरी पालन निमित्त सहायता प्रदान यार क्षमता हूँ यूनिट प्रति 11टा घुषुरी 10टा माई गोटे अंडेरा ए 40% सब्सिडी सुविधा राज्य सरकार तरफ रही। तापर छेली पालन ये रही सुविधा ये आवेदन करें। द गोट फार्मिंग 30-10-25 कैपेसिटी ए 40% सब्सिडी सुविधा रही। तो यही भाव में आपणकर देखिले कृषि और पशुपालन भितर सब्सिडी रहा। तापर आपिकल रे कौन रोचे तापर आपिकल को जीवा एथिरे मध्य केवल आपणकर रोचे मुख्यमंत्री कृषि उद्योग योजना एथिरे कृषि जितक सब रोचे सुविधा आप आवेदन कर पाइपर ए सब्सिडी सुविधा रोचे बहुत सारा जिनस रही मुख्यमंत्री कृषि उद्योग योजना। जदि आपंकर किसी डाउट रहे पूर्व वीडियो में आपको यहाँ जनईदेवी। तापर रही मत्स्य चाष देखो मत्स्य चाष आपंने मत्स्य खाद्य करने से आवेदन करें। तापर देखो गोटे रही मधुर जल माछ चाष नूतन पोखरी खनन जब गोटे पोखरी खोलिकी आप किसी माछ चाष करी आर्थिक स्वच्छल करने चाहते से गोटे राज्य सरकार तरफ 40% सुविधा रोचे। ता सहित देखु माछ चाष जाँल पालन क्षुद्र जाँल पालन करने सहायता राशि रोचे। खारी जल में माछ चाष नूतन पोखरी खोलिया सब्सिडी सुविधा रोचे जोटा कि 40% आपड़ देकर सब्सिडी आपड़ पोखरी खनन करें। तो देखापी पाते बहुत सारा सुविधा ए रोचे जमी मत्स्य पोखरी योजना ए राज्य सरकार तरफ सब्सिडी सुविधा रोचे। तो एमती सब बहुत सारा सर्विस रोचे प्रथमे जमती कि बायोफ्लग हो डंगा किणापी हो समस्त ए राज्य सरकार तरफ सहायतार राशि रही ए फायदा उठे पारे। जमती कि चुंगुड़ी चाष करने से रोचे सुविधा। तापर एथिपाई प्रथमे आपन को रजिस्ट्रेशन करने पड़ो जोटा कि रही आपन को प्रथमे रजिस्टर कले देन लॉगिन करेंगे लॉगिन करके आपन यार सुविधा नहीं पारे। पूर्व वीडियो रे मु आपनकर अप्लाई प्रोसेस एवं डॉक्यूमेंट कौन कौन सुविधा रोचे पुनर्बार नेक्स्ट वीडियो आपन को जनईदेवी। तो फ्रेंड्स ये थिला गोसुगम पोर्टाल मिलुथिबा सुविधा और सहायता विषय रे जदि वीडियोटी भल लगी तेज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने भूलिए नहीं।